नंबर जो है वो बनाया कि जी हाँ उसमें मथीरा भी आ गया और मैंने आपका इंटरव्यू भी देखा क्योंकि But do you know समझ आपको आहिस्ता आहिस्ता ही आती है पर्सन इन पाकिस्तान टू ब्रिंग दिस आइटम नंबर ट्रेंड और मैं हूं शायद अफरीदी उसके बाद ही सारा वो लेकिन इट वाज नॉट ओनली द आइटम नंबर खैर उसमें और किरदार भी था तो इट वाज अ वेरी स्मॉल रोल बट मैं एक सच बात बताऊं आप उरूज देखते हो देन यू सी ज़वाल देन यू गो बैक टू वेयर यू वर तो आपको पता चल जाता है कि इंडस्ट्री इज जस्ट फिल्ड विद फेक पीपल इट्स ऑल अ फेक गेम सो यू हैव योर ग्लैमर 10 पीपल विल कम टू शेयर दैट विद यू The moment you have your dark days, no one will even look at you. Ulta, aapko tamasha banayenge. Salaam bhi nahi karte, pehchaan se bhi nahi. There are some people who had blocked me because I asked for a small work because I needed to pay my bills and I said I've got kids. Itna khulkar bola, to unhone block kara. Lekin Allah ne phir behtri kari meri life. He has his own plans. And you know, the weirdest part is that I started traveling and this and that and people just could not add up and then they're like, Janu, tum London jaati ho, milo to sahi, ye, wo. And these were the exact people who blocked me when I needed them. So, industry ke logo se atbar ut gaya. I do not have any industry ke friends. And rahi, I think yaha jo projects hota hai na, wo bolte kuch aare, hota kuch aare, nikalta kuch aare. And I've been thrown under the bus so many times that now I say no, that's not going to be me. Ab main koi mujhe aisa karta hai, so I really give them a big fat, you know. Lekin ab to Mathira kafi samajhdar bhi ho gayi hai aur Mathira to matlab sabko sab baat karte hue na sochte bhi hain ki Mathira mein koi foreign hamari class. Baat pata kya hoti hai? I was 15 years old jab main is industry mein aayi thi. I was a kid. A kid jisko jagah ka nahi pata tha, zuban ka nahi pata tha. Is industry ne mujhe sabse zyada exploit kiya hai. Groom karne ke bajaye, they exploited me. And then when I became a rebellious, they were like, oh, dekha ye kya ban gayi. But you know, ye saari cheeze, now when I look back, the reason why log ek achha sa change dekhte hain, because main ye bolti hu, that maine log ke bahut gande gande chehre dekhe hain. और उस चेहरों ने ना मुझे एक बहुत ही बेहतर इंसान बनाया है सो नाउ व्हेन समवन एक्ट स्मार्ट मैं उनको घर तक छोड़ती हूँ अच्छी बात नहीं और ये सोच आ गई मतलब आप इतने मैच्योरिटी आ गई लेकिन द वे जिस तरीके से मैच्योरिटी आई ये नहीं होना चाहिए था आप दोनों बहनें तो खुद बचपन से काम करी तो आप लोगों ने ऐसे हाई एंड लूज कभी लाइफ में देखें कि कभी जैसे प्रोजेक्ट्स नहीं मिल रहे कुछ ऐसी चीज़ क्योंकि देखें बचपन में अगर आप चीज़ें करने लग जाते ना तो आपको लगता है कि बस ये आपकी ज़िंदगी का पार्ट है उस वक्त आप इतने मासूम होते हैं ना कि वो आप फेम को भी एक डिफरेंट तरीके से लेते हैं तो फेम को डिफरेंट तरीके से लेता है सो वॉज इट हार्ड फॉर यू गाइज कभी ऐसा हुआ यार आई वुड से कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने ऐसा कोई मतलब इस तरह का कोई फेस नहीं किया है बिकॉज हमारा एम वॉज नॉट only to be in this industry ye hamara aim nahi tha life ka that's not our priority we balanced our life every time because mere liye meri family my education was my first priority always isliye maine bahut kam aur selected projects kiye you have ke father hamare liye totally khud nahi karna tha you had parents to aapne khud jaise agar Mathira ki struggle bhi nahi na khud karna tha they had to run isliye difference hai so aapke to parents bhi mashallah my parents was there तो इसीलिए हमें इतना पता नहीं चला प्लस ये कि वी आर एम इज नॉट टू बी इन दिस इंडस्ट्री फॉर होल लाइफ ठीक है अब जैसे शी इज ऑल्सो स्टडींग आई हैव कम्प्लीटेड माई पोस्ट ग्रेजुएशन उसके बाद मेरी शादी हुई सो हमारा एम ऑलवेज वॉज एजुकेशन बिकॉज मेरे पेरेंट्स वॉज सपोर्टिंग एजुकेशन एवरी टाइम वो अब मेरा कि उसके लिए भी इतना स्कूलिंग के लिए इतना ज़्यादा वो कंसर्न हुए हुए हैं सो इसीलिए हम लोग इस फील्ड को मतलब वो उस नज़रिए से हम देख नहीं सके हमारा वो कहता आए अपना काम किया अपना एक्टिंग करी अपने मैं अपने असाइनमेंट्स भी सेट पे करती थी शी वाज आल्सो हम दोनों ही इस चीज के लिए फेमस थे कि हम सेट पे बैठ के पढ़ाई करते सारे आर्टिस्ट को बताता एक सेपरेट रूम होता था मेरे साथ हमारा किसी से वो वाला इंटरेक्शन कभी हुआ ही नहीं कि वेल वी नो वेंट फॉर द यू नो अपने किसी मतलब सेलिब्रिटीज के साथ कोई डिनर पे जा रहे हैं या लंचेस प्लान कर रहे हैं या अपनी बर्थडे पार्टी कर रहे हैं वी ऑलवेज यू नो make that barrier exactly we always make that barrier in front of us ke hamari family hamari personal life is different. And the this industry is different hum aapko usko as a duty lete the aap kehte na ek 9-to-5 duty hai so we take that as a job only ke hum yahan aayenge kaam karenge we enjoy that atmosphere kyunki acting karna acha lagta tha kiya aur apne ghar bas
सो दैट वाज इसीलिए शायद हमने वो चीज फेस नहीं और वैसे तो कोई इतना क्योंकि आप लोगों ने दोस्त नहीं बनाए वैसे दोस्त ही बनाए क्योंकि आज काम करते थे हां छोटी एज में तो मेरे बाबा का यही था शुरू से कि आप लोग जा रहे हो हर हर जगह not only this industry अगर आप किसी और जगह भी जॉब करते हो कहीं काम करते हो कुछ भी करते हर जगह पे ऐसा है आप अपने हिसाब को जिस तरह से आप अपने आप को लेके चलोगे ना लोग आपको वैसे ही ट्रीट करना स्टार्ट कर देंगे अब लोगों को पता है कि मैं और सारा इतना रिजर्व रहते हैं सेट पे कि बस कोई काम की बात करने आते हैं उसके अलावा कोई बात भी नहीं करता अगर मैं खुद से बात करूँ या कोई इंटरेस्ट लूँ तो फिर कोई बात करता है मतलब हरगिज़ ये नहीं होता कि बिकॉज़ आपके अंदर कोई एरोगेंस है नहीं बिकॉज़ यू नीड टू क्रिएट दैट बैरियर कि नोबडी हैज द राइट टू क्रॉस दैट ये भी तो दिस इज द वेरी फेमस थिंग दैट आई हैव लर्नड फ्रॉम माय एक्सपीरियंस एंड आई हैव टोल्ड हर एज वेल एज माय ब्रदर कि यू नीड टू आपका भाई भी इंडस्ट्री में नहीं मैं लेकिन अच्छी बात है चीजें शुरू से ही कोई इंटरेस्ट नहीं तो अब जरा देख लेते हैं कि वैसे तो बहनों के अंदर वही बॉन्डिंग है वही लड़ाइयां भी होती हैं प्यार भी इतना करती हैं एक दूसरे को नोंदरे कहते हैं नेल्स को Oh, आप yes. लोगों को इंशाल्लाह मैं पंजाबी सिखाऊंगी मैंने कराची में आके यकीन माने पंजाबी सीखी है नोंदरे कहते नाखूनों को बंदरे बहनों को बंदरे कहते हैं बहनों को ये किस में कौन सी लैंग्वेज में कहते हैं जो बराबर में है वो है बंदरे बराबर में वो है बंदरे ये बंदरे चले जी ये नया वर्ड भी एक और है क्यूट बन रही है बहुत क्यूट बन रही है अच्छा ये मैंने कहा क्यूट है बंदरी वैसे होता है बंदरी बंदरी वो जो नहीं होती मैं को मतलब नई वर्ड बांद्रे आ गया तो मुझे बेसिकली बांद्री हाँ। मैं इसको हर वो फीमेल बनती हाँ मैं वो टैग करती हूँ जो फीमेल इसको टैग करती टैग है सिस्टर हर बांद्री पर इसके नाम तो सारी बहनें जनाब एट द एंड ऑफ द डे ऐसी ही होती हैं yes. आपस में लड़ती भी हैं प्यार भी बहुत ज़रा करती हैं नोंदरे भी मारती हैं और एक दूसरे को बांदरियाँ भी कहती हैं जैसे कि अभी बात हुई है तो अब जरा ये देख लेते हैं कि इनके अंदर वैसे बॉन्डिंग बहुत अच्छी है एक क्विज हम इनसे करने वाले हैं पहेलियाँ जो और ये जो क्विज है ये बहुत मुख्तलिफ है ये आपको पर्सनैलिटी का क्विज नहीं बिल्कुल मैं क्विज नहीं है जी मैं चीट भी नहीं कर सकती उर्दू में लिखा हुआ है बहुत आसान है पहेलियां है बहुत आसान बहुत आसान शदीद बच्चों वाली हमने ठीक है मैं आज से शुरू करूं नहीं बता सके तो वो क्या है जो रोशनी अच्छा मेरी टीम ने लिखी हुई है पहेलियां से मेरी तरफ से माजरत है वो क्या है जो रोशनी में नजर नहीं आती रोशनी वो क्या है जो रोशनी में नजर नहीं आती अंधेरा आप बताएं आप बता वो क्या है जो रोशनी में नजर नहीं आती नजर नहीं आती आती आता है या आती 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 रात क्या बात जबरदस्त वो क्या चीज है जो खुद नहीं रोती पर रुलाती है प्याज क्या बात जबरदस्त खूबसूरत दिखेंगे हाथों में कितनी उंगलियां हैं जितनी चाहिए आपके हाथों में कितनी उंगली दस ग्यारह दस दस ग्यारह कौन सी है पता नहीं इसने मैंने दस बोला दस अच्छा ग्यारह कैसे रोज आप बताएं आठ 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 उंगली हजरात क्या जबरदस्त बिल्कुल दो अंगूठे चार आठ उंगलियां जी ऐसी क्या चीज है जिससे आप ऊपर नीचे जिससे आप ऊपर नीचे जाते हैं लेकिन वो वही रहती है इंटेलिजेंट गर्ल क्या ये लड़कियां बड़ी इंटेलिजेंट है मैं आपको बता मैं लिफ्ट बोलने वाली थी इंग्लिश में ई के बाद क्या आता है एफ इंग्लिश में ई के बाद क्या आता है एन And जबरदस्त वेरी गुड वर्ड इंग्लिश ऐसी कौन सी चीज है जिसे दीवार के आर पार देख सकते हैं ये कौन सा खड्डा ये दो है ना दीवारों से सुराख करके देखती है कभी भी इसके बराबर वाले रूम में ये लोग सुराख करके आर पार देखते हैं आर पार देखते हैं सेम थिंग यार खिड़की के लिए भी तो खड्डा पहले बनाएंगे वो बड़ा खड्डा होता है प्लान किया जाता है